बउआ तुमको पता है, क्या? मेरे अंदर ना एक हिडन टैलेंट है। वो बात अलग है कि हम किसी को बताए नहीं। क्या हिडन टैलेंट है? हम किसी भी जानवर का आवाज अपने मुंह से निकाल सकते हैं। किसी भी जानवर का? किसी भी जानवर का। तो बकरी का आवाज निकाल के बता। लो, ये तो बहुत सिंपल है। मैं पापा से हर बात पे लड़ाई कौन करता है? मैं पापा का सारा पैसा शॉपिंग में कौन उड़ाता है? मैं शादी करके पापा का जिंदगी कौन बर्बाद किया? मैं सबसे गंदा खाना कौन बनाता है? मैं सारी मुसीबत का जड़ कौन है? मैं